ट्रैक ख़त्म हो रहा है। सिंजानी टनल से इस्तेमाल अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस टाइम मैं मौजूद हूँ हवेलियाँ रेलवे स्टेशन पे और 12 डाउन हज़ारा एक्सप्रेस में मैं जो है वो रावलपिंडी वापस जाऊँगा। लेकिन उससे पहले थोड़ा सा आपको हवेलियाँ रेलवे स्टेशन का विज़िट करवाऊँगा। ये जी वो जगह है जहाँ पे ट्रैक ख़त्म हो रहा है। इससे आगे जो है वो ट्रैक नहीं है, यहाँ पे आके रेलवे का ट्रैक ख़त्म हो जाता है। ये जी पानी का फ़िल्टर लगा हुआ है और साथ ही ये बैटरी रूम है। और ये 12 डाउन हज़ारा एक्सप्रेस सिस्टम खड़ी हुई है जो सुबह रावलपिंडी पैसेंजर के नाम से आई है। ट्रेन के चलने का टाइम हो गया और ट्रेन तकरीबन बिल्कुल खाली है। अभी आगे जाके हो सकता है ये पैसेंजर इसमें भर जाएं। 12 डाउन हज़ारा एक्सप्रेस सिस्टम निकल चुकी है हवेलियाँ रेलवे स्टेशन से और रावलपिंडी जो इसका टाइम है पहुंचने का वो 4:40 पे है। ट्रैक नज़र आ रहा है, ये सामने टर्न टेबल है जहाँ से इंजन का जो रुख है वो चेंज किया जाता है। रेलवे स्टेशन से ट्रेन क्रॉस हो रही है। छावनी इस टाइम एंटर हो रहे हैं हम और इधर 5 मिनट स्टॉप है ट्रेन का। 5 मिनट के बाद जो है वो ट्रेन अपनी मंजिल को रवाना होगी। एक छोटा सा रेलवे स्टेशन है, बहुत खूबसूरत रेलवे स्टेशन बना है। काफ़ी ज़्यादा रश मुसाफिरों का नज़र आ रहा है।
डिपार्चर विसल दे दिया ट्रेन ने और ट्रैक्सला छावनी से हज़ारा एक्सप्रेस 12 डाउन चलने लगी है। संजानी टनल सिस्टम क्रॉस में और आगे संजानी रेलवे स्टेशन आ रहा है। संजानी रेलवे स्टेशन इस्लामाबाद से इस टाइम गुजर रही है ट्रेन। इस स्टेशन की भी डिटेल वीडियो आप मेरे चैनल पर ज़रूर देखिएगा। ये सामने फैक्टो सीमेंट का सोलर प्लांट लगा हुआ है, बहुत बड़ा। आप जितना भी देख रहे हैं सारा फैक्टो सीमेंट का एरिया है। गोल्डा जंक्शन से इस टाइम ट्रेन क्रॉस हो रही है। बहुत ही खूबसूरत रेलवे स्टेशन है, जहाँ पे म्यूज़ियम भी बना हुआ है और यहाँ पे आप अगर विज़िट करें तो आपको पुरानी ट्रेन्स, कायद-ए-आज़म की इस्तेमाल की हुई कोचेस और बहुत सारी अंग्रेज़ों की बनाई हुई ट्रेन से मुताल्लिक़ जो इक्विपमेंट है वो आपको यहाँ पे म्यूज़ियम बना हुआ है इसमें नज़र आएंगे। और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी। तो आई थिंक संडे को ओपन होती है गैलरी और म्यूज़ियम भी, तो यहाँ पे आप ज़रूर विज़िट करें। ये आपको सामने स्टीम इंजन नज़र आ रहा है और इसके पीछे पुरानी कोचेस कुछ, ये NWR की फ़र्स्ट क्लास कोच खड़ी हुई थी। नैरो गेज की कोचेज़ हैं जो यहाँ पे खड़ी की गई। एक और नैरो गेज का छोटा स्टीम इंजन खड़ा हुआ है।
जंक्शन एंटर हो रही है ट्रेन। ये जो आपको सामने ट्रैक नज़र आ रहा है ये मार्गले जा रहा है और इसमें जाने से नूर जंक्शन कहा जाता है। फाइनली रावलपिंडी रेलवे स्टेशन पहुंच चुके हैं हम। यहीं तक हमारी मंजिल थी और प्लेटफार्म नंबर 4 पे लिया ट्रेन को। मुसाफिरों का काफ़ी ज़्यादा रश है रावलपिंडी रेलवे स्टेशन पे। बहुत ही गर्मा गर्म और ताज़े पकौड़े बन रहे हैं। ये हमारे बहुत ही अजीज़ दोस्त की तरफ साहब ले रहे हैं पकौड़े मेरे लिए और अपने लिए। तो फाइनली रावलपिंडी रेलवे स्टेशन पहुंच गया हूँ मैं। इंशाल्लाह दोबारा एक अच्छी और नई वीडियो के साथ हाजिर हूँगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।